एक पेड़ पर तोता रोज सबकी आवाज की नकल करके मजे लेता था। कभी बिल्ली की मियाऊं, कभी कुत्ते की भौं भौं। पूरा जंगल परेशान। एक दिन कबूतर आया और बोला, भाई इतनी आवाजें क्यों निकालता है? तोता बोला, मजा आता है। कबूतर ने हल्की मुस्कान देकर कहा, ठीक है, अब मेरी बारी। और अचानक कबूतर ने बिल्कुल इंसान की आवाज में चिल्लाया, अरे तोते, तेरा मोबाइल छूट गया। तोता हड़बड़ाकर नीचे गिर पड़ा। फिर बोला, ये कौशल कहाँ सीखा? कबूतर हंसकर बोला, जब दूसरे को परेशान करो तो वापसी के लिए तैयार रहो। फिर भी कबूतर दुखी था क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।